मांगो सिर्फ अल्लाह से, अल्लाह से, अल्लाह से। वो चाहे किसी फरिश्ते के जरिए, चाहे किसी को भी नहीं, बराह रास्त अपने हुक्म से, उसकी तो कुदरत है, जो चाहे करे। कुन फयकून, वो जैसे भी हो वो आपकी जरूरत पूरी करेगा। वही है जो कि मुश्किलात को हल करने वाला है, वही है जो मर्ज से शिफा देने वाला है। पुकारो उसी को, मांगो उसी से।